आप इस तरीके के कार्यक्रम में पहली बार जुड़े, किस तरीके का आपका अनुभव है और इन गीतों से क्या आपके मन में भी कुछ चेंजेस हुए? ये गीत एक आध्यात्म की ओर ले जाने वाला है। जो इस गीत में बाबा का जो सार मिला है वो काफ़ी ऊपर लेवल का है, और उससे घर में भी हम लोग जो गीत दिए हैं सर ने, तो वो गीत घर में सुनने लायक गीत हैं और उसको सकारात्मक ऊर्जा मिलती है उसको सुनने से, और इतना अच्छा महसूस होता है, शांति प्राप्त होती है। आपका परिचय बताइए। मेरा नाम धीरज शर्मा है और मैं सर के साथ अभी कुछ दिनों से जुड़ा हुआ हूँ इस कार्यक्रम के माध्यम से, और बहुत अच्छा लगा। मैं उनको अपना गुरु भी मानने लगा हूँ। आपका नाम बता दीजिएगा और ये जो गीत हैं उनसे आपको क्या लगता है, क्योंकि आप बहुत छोटे भी हैं, तो ये आपके मन में आध्यात्मिक भावना लाते हैं ये गीत? जी, मेरा नाम अभिषेक अग्रवाल है। मैं ये कहना चाहूँगा, जैसा कि मैंने सर से जैसे मैं मिला था तो वहाँ मिलने के बाद में मुझे इतना अच्छा लगा। इनका कहना क्या है वो बहुत ही सही है। भगवान एक ही है। हमने भगवान को कई हिस्सों में बांट दिया है। हमने सब कुछ बांटा, हमने पैसा बांटा, हमने जात बांटा, लेकिन भगवान को भी बांटते हैं, ये बहुत ही गलत बात है। और जैसे सर ने गीतों का, जैसे भैया ने कहा, सही कहा, जो गीत जो सर ने दिया है हमें घर में सुनने लायक है, बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही दिल को शांति लगता है कि ये गीत सुन करके बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैं तो ये सर को सही में बहुत ही अच्छा मानता हूँ कि ऐसा मतलब कार्यक्रम सर ने आयोजित किया है, बहुत ही अच्छा लग रहा है ये सुनकर।